अगर आपको एलर्जी है, नाक का मांस बढ़ गया है, बार बार छींकें आ रही हैं, नाक बहती रहती है, आंखों से भी पानी आना, नाक से खुजली रहना, ये सब चीजें होती हैं, तो ये एलर्जी की निशानी है। आपको किसी ना किसी चीज से एलर्जी है, वो पेशेंट स्पेसिफिकली बता सकता है कि जब मैं धूल मिट्टी में जाता हूँ या मैं ये काम करता हूँ या ये खाता हूँ, ऐसा कुछ होता है, पॉल्यूशन आता है, तो मेरे को सडनली ये ट्रिगर हो जाता है। अक्सर लोगों को ऐसे में अर्ली मॉर्निंग छींके आना, नाक बहना, पूरा आंखों से आंसू आना, आंखें लाल हो जाना, आंखों में ऐसा लगना इचिंग हो रही है, नाक में इचिंग रहना, तालुए पर इचिंग होना, ये सब चीजें होती हैं। इसके अलावा कुछ और एलर्जीज, स्किन की एलर्जीज भी हो सकती है।